ने वही बने अल्लाह नेता की कोई शाहाना खर्चे नहीं थे इस बंदे के खर्चे नहीं थे के यूनुस बिन मैसर। वो फरमाते मैंने हजरत अमीर माविया को दमिश्क के बाजार में देखा था सवारी पर सवार थे वह मरपूर और अमीरिया का पूरा लिबास फटा हुआ था ग्रेबान फटा हुआ था हालांकि उस वक्त अमीर सादगी का ये हाल है और जब मोमिनीन था तो पता चला कि फला सूबे में फला जगह जब नमाजी नमाज पढ़ने जाते हैं ना तो वो जब निकलते हैं तो वो अपनी दर, अपनी दुकानों की कुवाड़ बंद करके जाते हैं कि कोई चोरी ना कर दरवाजे बंद करते हैं चिट्ठी लिखी खत लिखा और हुक्म जारी किया फरमाया ओए दुकानदारों सरफों सोने का कारोबार करने वालों खबरदार आज के बाद नमाज के लिए जाओ ना तो अपनी दुकानें खुली छोड़ के जाया कराओ देखता है कि उसकी हकूमत में कौन सी माँ है जिसने बच्चा जमा है कि मेरी चोरियां करके दिखा है ये वही बंदा दावा कर सकता है जिसका अपना अंदर साफ हो जो खुद चोर ना ये तो हजूर के मुहिबाना साहबी थे से मोहब्बत करते थे प्यार करते थे इन अमीर मुआविया ने सच्ची भैन सी नबी सलाम ने बीवी अमीर मुआविया की हमशीरा नबी पाक की है, बाबीबा ये बहन मुआविया अबू सफिया की बेटी है और अबू सफियान को अल्लाह ने मान क्यों दिया

बिल, बिल्कुल छोटी सी है एक बिल्कुल मासूम है हजरत फातिमा अबू जहल ने हजरत फातिमा के चेहरे पे थप्पड़ मारा बड़ा जोर का निशान बन गया हजरत फातिमा की आंखों में आंसू है हुजूर के पास आई आपने देखा आपका तो आपका दिल बड़ा जख्मी तो कोई कहीं मार के तवे के कहीं दीवा में कोई चढ़ मारे ना हुजूर ने बड़े दुख तो उठाए ने अपनी बेटी से कहा बेटा मैं बदले तो लेने आया नहीं तू इस तरह कर अपने चाचू सुफिया अबू सुफियान को जाके बता हजरत फातमा गई अबू सुफियान को बताया कि मुझे अबू जाल ने थप्पड़ मारा अभी मुसलमान नहीं थे अपने में ले गए जहां वो बैठा था बदगुमाश तो पूछा कि तुमने इस मासूम को थप्पड़ क्यों मारा इसका क्या कसूर है तो कहने लगा कि तू तो मैं तो एक ही राह के मुसाफिर हैं तो ये इतनी हमदर्दी कहां से आ गई हर फातिमा से कहा कि जोर से मार थप्पड़ इसके मुंह पर मैं देखता हूं ये तुझे कैसे मार इसके मुंह पर थप्पड़ इन नबी ने तरबियत याफ्ता दी गई ऐसा कहा नहीं मेरे बाबा ने मुझे बताया है कि कोई कुछ कहे तो माफ कर दिया करते हैं मैंने मैं, मैं, मैं नहीं मारती हूँ मेरे बाबा की ये तबीयत नहीं है मेरे अबू ने मुझे ये सिखाया नहीं है मैं कैसे मार सकती हूँ नहीं मारा हजरत फातिमा ने थप्पड़ हजरत फातिमा ने हजरत फातिमा ने तो नहीं मारा लेकिन अब सुफियान ने छोड़ा भी नहीं जोर से थप्पड़ दे मारा हरम में उसके मुंह पर

अमीर मुआविया के सर में यूं इस तरह कर रही थी हाथों को खुजा रही थी जैसे बहनें करें करती हैं या छोटे-छोटे बच्चों के सरों में मां मां इस तरह करती है सर में हाथ मार रही थी नबी के पाक ने फरमाया उम्म हबीबा मुआविया से बहुत प्यार करती हो हंस करने लगी यासुला हां क्यों ना करूं ये मेरा भाई है कौन सी बहन है जिसे भाई अच्छे नहीं लगते जो भाइयों से प्यार नहीं करती मैं इससे मोहब्बत करती हूँ ये मेरा भाई है हुजूर ने फरमाया हबीबा इस जमीन पर सिर्फ तू वालिया से मोहब्बत नहीं करती मोहम्मद भी वालिया से मोहब्बत करता है तू अगर बक्के भी सही तकी की फर्क पाऊंगा यहां हम बैठ जाए सारे इशा की नमाज के बाद चांद निकलता है ना जरा वाजी हो जाता तो दिन भी है लेकिन सही नजर नहीं आता हम सारे शुरू हो जाते हैं थू थू, थू। चांद कितना मैला हो जाएगा है ना चांद गंदा हो जाएगा ना अलबत्ता चांद तो होगा या नहीं होगा थोपड़े खैर न ना ना बच सा अपना मुंह गंदा करेंगे चांद को क्या फर्क पड़ता है गली से लोग गुजरते हैं तो आवारे घूमते हैं ना आवारे, आवारे, तो क्या फर्क पड़ता है क्या फर्क पड़ता है अमीर मुआविया ईमान का रोशन चांद है रोशन तारा है तेरी बकवासें अमीर मुआविया की अजमत घटा नहीं सकती बेशक बुखारी में है अव्वल जिश मिन उम्मती यगजून अल बहर फकद औजम पहला वो नशका जो समुंदर पे बैठ के जहाद करेगा ने फरमाया फत इस लश्कर पर जन्नत वाजिब है और ये लश्कर खुशी करने वाला अमीर था अमीर मुआफिया लेके गया था ये लश्कर बुखारी में मौजूद है कि इस ये लश्कर और इसका सिपा सलार और इसमें मौजूद सारे फौजी ने फरमाया इन सब पर जन्नत वाजिब है अब मैं तो यहां नहीं कहता कि आप नाराज हो जाएंगे किसी से जाके तहकीक कर लीजिएगा या मुझसे ही पूछ लीजिएगा बाद में कि हजरत इस का सिपा पूछिएगा फिर मैं आपको बताऊंगा कि इस लश्कर का इस लश्कर का सिपा सलार कौन था।, था इस लश्कर का सिपा सलार अमीर मुआविया का बेटा था करके दिखाओ इनकार इसका बुखारी में मौजूद है अल्लाह त करोड़ा रहमतें हों उन हस्तियों पर अल्लाह उनके दर्जा बुलंद फरमाए वक्त खत्म हो गया मेरा तो और भी दिल था कि मैं इसका जिक्र खैर करूं इंशाल्लाह आइंदा जो दो दो, दो जुम्मे आएंगे उसमें हम रमजान और इस्ते रमजान पे गुफ्तगू करेंगे